दोस्तों सोबिल एक ऐसा पक्षी है जो दुनिया के सबसे बड़े पक्षियों में से एक माना जाता है, जो कि अपने लंबी चोंच के वजह से देखने में डायनासोर का प्रजाति का लगता है। वैसे तो सोबिल चुप ही रहता है, लेकिन जब ये खुश होता है तो अपने चोंच से मशीन गन जैसा आवाज निकालता है और सोबिल खाने में मछलियों के साथ साथ मगरमच्छ के बच्चों को भी अपना भोजन बना लेता है। फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है कि जेलफिश और स्टारफिश मछलियां नहीं है, क्योंकि इनके रीढ़ का हड्डी नहीं होता है और देखने में भी ये मछलियों की प्रजाति का नहीं लगती है। फैक्ट नंबर 2, एक अनुमान के मुताबिक पूरे दुनिया में 400 मिलियन कुत्ते हैं और आपको जानकर हैरानी होगा कि अमेरिका में इंसानों से ज्यादा कुत्ते रहते हैं। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगा कि स्टेक बीटल एक ऐसा कीट है जिसका कीमत मार्केट में बहुत ही ज्यादा है। एक एडल्ट स्टेक बीटल कीट का कीमत करीब 65 लाख रुपए है। वैसे क्या आपने कभी इस कीड़े को देखा है? कमेंट में बताइए।